मिलिए इंडोनेशिया के उन मछुआरों से जो तालाब से एक ही दिन में लाखों डॉलर कमा रहे हैं। सुबह सुबह ये लोग पहुंचते हैं तालाब पर, छोटी मछलियां कांटे में फंसाकर उन्हें रबर बॉक्स के साथ पानी में छोड़ देते हैं। जैसे ही बड़ी मछली छोटी को खाने आती है, सीधा फंस जाती है जाल में। शाम को मछुआरे पानी में उतरते हैं, एक एक मछली निकालते हैं और बेचते हैं मार्केट में लाखों में। छोड़ो घरी में तो कहाँ बात तोरी कहाँ छिल बा देखो नहीं हो ठीक है हो छोड़ दे